दोस्तों, अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम को झेल रहे हैं या इस प्रकार की समस्या से जूझ रहे हैं तो दो चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। एक ठंडी और एक खट्टी, दो प्रकार की चीज़ें अवॉइड करें। ठंडी में उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, दही, छाछ इनको अवॉइड कीजिए। खट्टी चीज़ों में सिट्रस फ्रूट यानी कि खट्टे फल, मौसमी, संतरा, नींबू, उसके साथ में इमली, अमचूर, आम और सॉस, चटनी, इस प्रकार की खट्टी चीज़ों को अवॉइड कीजिए। जो भी आपकी होम्योपैथिक दवा चल रही है उसको चलने दीजिए, उसके साथ में इन चीज़ों का सेवन बंद कीजिए। ऐसा करने से आप बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाएंगे।